रात के बजे थे 10:30 और हमारे पास ऑर्डर आया स्विगी पर। मतलब हुआ ये कि रात को मैंने जोमेटो ऑफ कर दिया था, बट स्विगी को ऑफ करना भूल गया था और जिसकी वजह से एकदम स्विगी के ऊपर ऑर्डर आया। वैसे तो हमने किचन की सारी चीजें पैक कर ली थी, बट मेरे को लगा एक पिज्जा का ऑर्डर है और क्या अब इस ऑर्डर को मैं कैंसिल करने जाऊंगा, इससे बेटर मैं इस ऑर्डर को बना ही देता हूँ। और जिस बंदे का वो ऑर्डर था ना, उसकी तो भाई मौज हो गई। तो हुआ ये कि मेरे पास सब्जियां बची हुई थी एंड उसके साथ ही पनीर अच्छा खासा बचा हुआ था। तो मेरे को लगा छोटे से पनीर के टुकड़े को कहाँ रखता फिरूंगा, इसलिए